हेलो दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को मेरे प्यार भरा प्रणाम। होप कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम मस्त हूँ। मैं आगे फिर से एक नए व्लॉग लेके नए व्लॉग की स्टार्टिंग में फिलहाल मॉर्निंग से नाश्ता वास्ता हो चुका है और आज लंच में बनना है कुछ स्पेशल। तो आज मेरी दीदी बना रही है भट्टी भात और झोली। भट्टी तो बन चुकी है हमारी। तो दोस्तों ये रही भट्टी जो बन के एकदम रेडी हो चुकी है और इतनी टेस्टी दिख रही है ना, दिखने में भी और खाने में भी गजब हो रही है क्योंकि मैंने थोड़ा सा टेस्ट किया। फिलहाल ये रही हमारी भट्टी और चावल चढ़ा दिए हैं। अब बनाते हैं झोली। झोली भी हम आग बनाएंगे क्योंकि टेस्टी होगी ना। तो इंडक्शन में मैंने रखा है चावल। तो यहाँ पर को प्याज और मूली कट के रेडी हो चुके हैं जो मैंने काट लिए थे। तो अब इसे भी हम आग में बनाएंगे क्योंकि आग की झोली बहुत टेस्टी होती है। आधी रेसिपी तो मैंने आपको दिखा दी थी। अब मैं डालती हूँ प्याज में पानी। तो मैं नीचे आती हूँ प्याज में पानी डालने के लिए क्योंकि तो फाइनली मैंने पानी डाल लिया है। तो इतना ही डालना था और बारिश तो हो नहीं रही और पेड़ भी पूरे सूख चुके हैं, पीले पीले से हो गए हैं देखिए। और यहाँ पर को मम्मी गोड़ने लगी फिर से प्याज। तो इस साइड का अच्छे से पानी भी डाल लिया, गोड़ भी लिया और अब ये रहा। ये पूरा खेत सूखे कैसा हो चुका है। बारिश तो हो नहीं रही लेकिन प्याज साग सब्जी पूरा सूख चुके हैं। ऐसे पानी डालना पड़ रहा है पर ऐसे पानी डाल के उतनी अच्छी नहीं होती ना। फिर भी धूप तो लेकिन मस्त आई है। और ये नीचे वालों खेत भी आप देख रहे होगे, इसमें भी हमने पानी डाला था तो इस वजह से ये हरे हरे कि इसमें भी पानी डाला था, इसमें भी पानी डाला था और बाकी नीचे देखिए बहुत कम हो गए। तो यहाँ पर को अच्छे से पानी डाल के जल्दी उग गए थे और अच्छे हो गए बड़े बड़े। बजे ते तू पहाड़ी गीत रे, आज मिल बेरम जम के नाचनू हाँ ओ बंद करी दे। तो दोस्तों खाना खुना खाने के बाद हो चुकी है शाम। तो थोड़ी देर सोने के बाद हम उठ गए हैं। तो अभी जा रहे हैं हम लोग खेत में। खेत में क्यों जा रहे हैं मैं उसका रीजन बताती हूँ। तो चलिए, परसों के ब्लॉग में आपने देखा होगा कि हम नदी में आग डाले थे पर उतना सारा उपाय करने के बाद भी हमारे यहाँ बारिश नहीं हुई। तो हमारे गांव वाले चल दिए खेतों में पानी डालने के लिए। तो सभी लोग आ गए थे पानी डालने के लिए। एक एक करके एक के खेत में डाले थे पहले पानी, फिर दूसरे के खेत में। तो ये रही चाची जिनके खेत में आज पानी डाल रहे हैं। दोस्तों ये है मसूर का खेत। तो इसमें डाल रहे हैं सभी गांव की औरतें पानी। तो इतना पानी डाल दिया है इसमें। तो ये देखिए और बहुत ज़्यादा पानी ले रहा है क्योंकि बारिश नहीं हो रही है, धूप की वजह से तो लेगा ही। तो इतना डाल चुका है इसमें पानी। फिलहाल अभी इतना लंबा खेत है ये। पहले आज इनका करेंगे पूरा, फिर उसके बाद किसी और का होगा। तो ऐसी करके एक दिन 2 दिन में खेत कंप्लीट होगा दोस्तों। तो दोस्तों सभी लोग पानी भर के ला गए हैं। देख सकते हैं आप कितने लोग हैं, बाप रे। कोई गगरी, कोई बाल्टी। मी तो नाचनू बस पहाड़ी बीट माँ, बजे ते तू पहाड़ी गीत रे, आज मिल बेरम जम के नाचनू हाँ ओ बंद कर दे परदेसी गीत रे। मी तो नाचनू बस पहाड़ी बीट माँ, मेरे दोस्त बार भी एक छा, उन घर वाल भी एक छा और एक छा वो मैं बॉडी पड़ा करना लिया इनका इनाम मिल रहा है। इनाम मिल रहा है। मैं बॉडी पड़ा करना लिया वो तो आप होता रहे इनका ओपे मुद्दा दागा है दोनों ना मोदी जी कर दो हमारे मोदी जी का डाल दो। मोदी जी सब गरीब ना दिनार शेड ना दिनार ना हम बगाए हैं। हम बॉडी ना तो दुखा रहे हो वो पार्टी को गैर पे कैसे हैं तब ये kan dah orang no dah biasa mentah dah
भगवान वाले करो। ओए आपके खेत में पानी डालने कैसा लग रहा है? क्योंकि पहले मैं सबसे कमजोर हूँ, मेरे खेत में पानी आ रहा है, मुझे बहुत ही संतुष्ट हूँ मैं। सबसे पहले आप ही के खेत में। धन्यवाद। तो फाइनली दोस्तों एक खेत में पानी डाल दिया। यहाँ से स्टार्ट था वो खेत, यहाँ जाके कंप्लीट होने वाला है। थोड़ा सा बच रखा है यहाँ पर को। तो ये वाला खेत पूरी तरह से कंप्लीट हो गया। अब उस वाले खेत में डालना है पानी। तो दोस्तों फाइनली मैं घर आ चुकी हूँ। तो वहाँ तो एक खेत कंप्लीट हो गया। तो शाम पे हो गई थी, तो गाय बच्चों को अपने गोट में बांधते हैं। और बारिश तो होने से रही, तो इस वजह से गांव की औरतें खेतों में पानी डालने पानी डालते डालते थक गई हैं। तो बीज के लिए भी होगा तो काफ़ी है, इतना तो पॉसिबल नहीं होगा कि सारे खेतों में हम पानी डालें। जितना भी होगा, आज फर्स्ट दिन था। मी तो नाचनू बस पहाड़ी बीट। तो उसके बाद मैं चल दी सीधा नौला, क्योंकि पानी लाना था। तो मेरे साथ ही रूही और ये रही मेरी गगरी। तो दोस्तों आज का व्लॉग भी यहाँ पे एंड कर देते हैं। होप कि आप सभी लोगों को मेरा व्लॉग पसंद आया होगा। जिसने भी मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें।